नमस्कार। खांसी यदि रात में आंख बंद करने से खांसी बढ़ जाती है तो इस कंडीशन में होम्योपैथी में सिंगल मेडिसिन है, नाम है हेपरसल्फ। आप 30 पावर की दवा होम्योपैथिक फार्मेसी से ला सकते हैं और डेली सुबह को एक ड्रॉप मेडिसिन आधे कप में आप ले सकते हैं खाली पेट में। आप देखिएगा आपको खांसी से छुटकारा मिल जाएगा। होम्योपैथी अपनाएं, स्वस्थ रहें। धन्यवाद।